ये एनिमल फैक्ट्स आपके होश उड़ा देंगे। नंबर 1, फेथ नाम का कुत्ता है ने 2 पैरों के साथ जन्म लिया था। बाद में उसने 2 पैरों के साथ चलना सीख लिया। नंबर 2, हाउलर नाम के बंदर की चीख 5 किमी तक सुनी जा सकती है। नंबर 3, डायनासोर जब पृथ्वी पर थे तो उस समय एक दिन में 23 घंटे हुआ करते थे। नंबर 4, चीता जब तेज गति से दौड़ता है तब 80% समय वो हवा में ही रहता है। चीता सिर्फ 20% समय तक ही जमीन के टच में रहता है। नंबर 5, क्या आप जानते हैं लकड़बग्धा यानी हाइएना एक ऐसा जानवर है जो भोजन के लिए शेरों को भी मारता है। नंबर 6, मगरमच्छ के होंठ नहीं होते और ये 1 घंटे तक सांस रोक सकते हैं। ऐसे और शॉकिंग एनिमल फैक्ट्स के लिए फैक्ट्स इन टीवी को सब्सक्राइब जरूर करना।